إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سب طرح کی تعریف اس رب العزت کے لیے ہے جس نے زمین اور آسمان کو پیدا کیا اور ہمیں بسایا ہے, اسی کے حمد ثنا بیان کرتے ہیں, اسی کی کبریائی بیان کرتے ہیں. وہی پالنہار ہے, وہی مشکل کشا ہے, وہی سارے جہاں کا رب العالمین ہے. انسانوں کو رہنمائی کے لیے اپنے نبیوں کو مبعوث فرمایا ہے. سارے نبیوں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سلامتی نازل ہو, خصوصیت کے ساتھ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سلامت نازل ہو. عزیزان گرامی, میں آپ کے سامنے جو آنے والا جو مہینہ ہے رمضان المبارک, اس مہینے سے تعلق سے ایک آیت سورہ بقرہ کی تلاوت کیا ہوں. اس کا ترجمہ یوں ہے, یا ایو الذین آمنو, اے ایمان والو, کتب علیکم الصیام, تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں, کما کتب علی الذین من قبلکم, جیسا کہ پچھلے امتوں پر روزے فرض کیے گئے ہیں, لعلکم تتقون, تاکہ تم فریضگار بن جاؤ. اے ایمان والو, تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جیسے کہ پہلے امتوں پر فرض کیے گئے تھے, تاکہ تم متقی اور فریضگار بن جاؤ. یہ جو مہینہ آنے والا ہے الحمدللہ بہت ہی بابرکت مہینہ ہے. یہ مہینے کی بہت بڑی فضیلت ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک موقع دے رہا ہے کہ اللہ کی بہت ہی شکریہ ادا کرنی چاہیے, کیونکہ پچھلے سال سے رمضان سے اس رمضان آنے تک بہت سے ہمارے دوست, ہمارے رشتہ دار, ہمارے خاندان کے لوگ اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے. اللہ تعالی ان کی خبروں کو نور سے بھر دے کہ ہمیں زندہ رکھا اور ہمیں موقع دے رہا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو پوری رمضان مبارک کے مہینے کی پورے سے پورا فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور صحت اور عافیت عطا فرمائے. میرے بزرگ و عزیز دوستو, رمضان المبارک کی جو فضیلت ہے, اس کی جو اہمیت ہے, ہمیں جاننا بہت ضروری چیز ہے تاکہ اس مہینے میں پورے سے پورا ہمیں فائدہ اٹھائے. جب تک کسی چیز کے بارے میں ہمیں علم نہ ہو تو اس سے ہمیں کچھ فائدہ نہیں اٹھا سکتے. اسی لیے
हमें पहले मालूम कर लेनी चाहिए कि उस रमजान मुबारक का इतना आला दर्जा अल्लाह ताला ने क्यों दिया है, इस महीने का मकाम ऊंचा क्यों किया है, इतनी फजीलत क्यों दिया है। अगर उसकी फजीलत पता लग जाए तो हमें अमल में भी शौक और ज़ौक पैदा हो जाएगा। जब तक हमें उसके बारे में मालूम नहीं, रस्मी रिवाज रमजान आ रहा है, रोजे रख रहे हैं, साल गुजर रहे, 30 साल है हमारे, 30 साल में 30 रमजान आके चले गए, 40-50 साल है, 50 साल भी आके चले गए, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं उठाया तो कुछ भी फायदा नहीं। इसीलिए पहले रमजान के बारे में मालूम कर ले कि उतनी बड़ी अजमत क्यों दिया अल्लाह ताला ने, उतनी बड़ी फजीलत क्यों है, उसी में ही अल्लाह सुबहाना ताला ने बरकत क्यों नाजिल फरमाता है, उसी महीने में ही जहन्नम से निकाल के जन्नत में लोगों को क्यों ले जाता है। ये जो बातें जब तक मालूम नहीं होंगे तो हमें पूरा फायदा नहीं उठाएगा। इसीलिए आपके सामने सिर्फ फजीलत के बारे में चंद बातें रखता हूं कि यही रमजान मुबारक के महीने में आसमान के जितने किताबें नाजिल हुए हैं, तौरात, जबूर, इंजील, जो भी उस वक्त के नबियों के ऊपर में जो भी सहीफे नाजिल हुए हैं अल्लाह ताला की तरफ से, उन नबियों के ऊपर में इसी रमजान मुकद्दस महीने के अंदर में नाजिल हुए हैं। सबसे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी आखिरी जो किताब है अल्लाह ताला की, जो मुकद्दस किताब है कुरान मजीद, भी इसी महीने में नाजिल हुआ है, क्योंकि अल्लाह ताला शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फीही अल-क़ुरान हुदल लिन्नास का, इस महीने रमजान मुबारक के महीने में हमने कुरान मजीद को नाजिल फरमाया है, तो इसकी फजीलत बढ़ गई। मुकद्दस मकाम मक्का मुकर्रमा, फजीलत वाली महीना रमजान मुबारक, नबियों के सरदार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे आखिरी किताब कुरान मजीद नाजिल हुआ इस महीने में, इसीलिए इसको बड़ी फजीलत है। अगर इंसान को मालूम हो जाए इस रमजान और मुबारक के फजीलत के बारे में, तो ईमान वाला चाहता है कि पूरे साल रमजान गुजरे, क्योंकि फजीलत इतनी ज्यादा है। इसी महीने के अंदर में, इसी रमजान मुबारक के अंदर में अल्लाह सुबहान व तआला ने सरकश शयातीन को कैद कर दिया जाता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, रहमत के फरिश्ते नाजिल होते हैं इस महीने में, खास करके इस महीने में मलाइका के सरदार यानी फरिश्तों के सरदार जिब्रील अलैहि सलाम इस जमीन के ऊपर में नाजिल होते हैं। अल्लाह अकबर, 700 पर होते हैं उनके, सिर्फ जिब्रील अलैहि सलाम के 2 पर अगर खोल दे तो पूरा जमीन छा जाता है, सिर्फ 2 पर खोलने से, इतने बड़ी जिब्रील अलैहि सलाम इस महीने में नाजिल होते हैं। इसी महीने में अल्लाह सुबहान व तआला ने बहुत से लोगों को अपने रहमत में ढांक लेता है, जहन्नम में जाने वाले इंसान को जन्नत की तरफ रुबत दिला देता है, जहन्नम में जाने वाले इंसान जन्नत में आ जाते हैं इस महीने को, अगर किसी ने ईमान यकीन के साथ अगर इसको सही तरीके से इस्तेमाल कर लिया, इतनी बड़ी फजीलत है इस महीने के अंदर। 12 महीने में कोई महीने को इतनी फजीलत नहीं है जितनी फजीलत रमजानुल मुबारक को दिया गया है। मुहर्रम की फजीलत मुहर्रम को है, रबीउल अव्वल, रबीउल आखिर, जमादि अल-अव्वल, जमादि अल-आखिर, रजब, शाबान, सबकी फजीलत अलग है, ज़िलहायदा, ज़िलहज्जा, रमजानुल मुबारक का महीने की फजीलत अलग है। इस महीने में अगर कोई इंसान एक नफिल पढ़ता है तो उसको फर्ज का सवाब मिल जाता है, फर्ज अदा करता है तो 10 से 70-700 नेकियां दे देता अल्लाह सुबहानहू तआला, इसी महीने में वो मिला हुआ। मेरे बुजुर्ग अजीज, इतनी फजीलत वाली, इतनी बाबरकत वाला महीना अगर कोई शख्स अपने हाथों से छोड़ लिया तो उतना बदनसीब और कोई नहीं होगा, क्योंकि लोग रस्मी रोजा रख लेते हैं, रस्मी रमजान गुजार लेते हैं, चले जाता है, ये अल्लाह ताला को कबूल नहीं है, अल्लाह ताला उसको पसंद नहीं करता। इस रमजान मुबारक में खास करके इबादत जो है, रोजे की इबादत है, कुरान तिलावत की इबादत है। अल्लाह सुबहान व तआला खुद फरमाता है, हदीस कुदसी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मेरा बंदा रोजा मेरी खुशनुदी के लिए खाना पीना छोड़ दिया तो मैं उसका नेकी खुद मैं दूंगा, उसका अनगिनत नेकी है सिर्फ इस रमजान मुबारक का महीने के बारे में। बाकी दिनों में नमाज पढ़ो, 10 नेकियां मिलेगी, खैरात करो, 10 नेकियां मिलेगी, 70 नेकियां मिलेगी वगैरह,
लेकिन रोजा ऐसा चीज है इस महीने के अंदर में कि वो इबादत मख्फी इबादत है, जाहिरी इबादत नहीं है, बातनी इबादत है। यानी अगर कोई कलमा पढ़ लिया तो मालूम होगा कि ये मुसलमान बना है या मुसलमान है। अगर कोई नमाज पढ़ रहा है, इबादत कर रहे हैं, तो दिखेगा कि नमाज पढ़ रहा है, खड़ा है, रुकू सजदा कर रहा है। कोई हज कर रहा है तो पता लगेगा हज को जाके आए हैं फलाने। कोई कुर्बानी कर तो मालूम होता है कि कुर्बानी किए हैं। जकात दिया है कोई, मालूम होता है कि पैसा किसी को जकात निकाला ऐसा हो। लेकिन ये इबादत ऐसी चीज है कि जाहिर नहीं है, बातनी अंदरूनी अमल है। ये बैठे हैं सौ आदमी, कितने लोग रोजा रखे किसी को नहीं मालूम, कितने लोग नहीं रखे किसी को नहीं मालूम। रोजा ऐसा चीज है कि अंदरूनी इबादत है, बातनी इबादत है। इसीलिए अल्लाह ताला उसको मख्फी से ही रखा, उसका नेकी को मख्फी से देगा, बेगिनत देगा नेकियां। क्योंकि रोजा कौन रखा कौन नहीं रखा किसी को पता नहीं लगता, जाहिर नहीं है। इसीलिए अल्लाह ताला ने इसकी नेकी भी पोशीदा रखा है, बेगिनत नेकियां देगा अल्लाह ताला। अल्लाह अकबर, इतनी फजीलत वाली महीना है ये रमजान मुबारक। इतना ही नहीं कि ये जो रमजान मुबारक जो है हिदायत वाला महीना है। जो बेहिदायत बंदा रहता है उसके दिल में अगर ईमान का छोटा सा भी चिंगारा होता तो रमजान मुबारक में सुलग जाता, कि उसके दिल में महसूस करता कि चलो भाई रमजान आया है, रमजान आया है, रोजा रखे या नमाज जाए वगैरह वगैरह। यानी हिदायत के तरफ रुगबत दिलाने वाला महीना रमजानुल मुबारक है। कितने भी काम होने दो, चलो भाई रोजा रखेंगे, चलो रोजा नहीं रख सकता कम से कम नमाज तो पढ़ेंगे, चलो आखिरी 10 दिन में तो कम से कम रखेंगे या 3 दिन तो रखेंगे, कुछ ना कुछ तो दिल में खटखटाएगा। यानी हिदायत नहीं मिलने वाला भी हिदायत लेने के लिए कोशिश करेगा तो उसको हिदायत मिलने वाला महीना रमजानुल मुबारक का महीना है, ये हिदायत का महीना है। अल्लाह इस महीने में जन्नत का दरवाजा खोल दिया जाता है, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, शर्क का शयातीन को बंद कर दिए जाते हैं, और बंदे के सिफारिश के लिए ये रोजा और कुरान कयामत के दिन अल्लाह के यहां सिफारिश करेंगे। ये है सिफारिश का एक जरिया। वो सलों का ख्याल है ना सिफारिश का, सिफारिश के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बंदा रमजान मुबारक पा जाता है, अल्लाह की खुशनुदी के लिए रोजा रखता है और कुरान तिलावत करता है, कयामत के दिन ये रोजा कहेगा ऐ अल्लाह तेरी रजाबंदी के लिए खाने के चीजें मौजूद होने के बावजूद तेरी हुक्म के मुताबिक रोजा रखा नहीं खाया, दिन भर रोजा रखा तेरी खुशनुदी के लिए, ऐ अल्लाह इसे माफ कर दे, सिफारिश करेगा रोजा। और कुरान कहेगा ऐ अल्लाह ये कयामुल लैल किया करता था, कुरान तिलावत किया करता था रमजान मुबारक में, तेरे अहकाम के ऊपर में गौर फिक्र करता था, अमल करता था, अल्लाह इसको बख्श दे। कौन सिफारिश कर रहे हैं कि रोजा और कुरान कयामत के दिन सिफारिश करेगा। ये है रमजान मुबारक के अंदर में छुपा हुआ। इसीलिए कसरत से नफली इबादत करें रमजान मुबारक में, 5 वक्त की नमाज बजमात अदा करें और कुरान की तिलावत करें। जिनको अरबी आता है वो अच्छी तरह से अच्छी अंदाज से रुक रुक के आराम के साथ तिलावत करें, और जिनको उर्दू आता है, अंग्रेजी आता है, तेलुगु आता है, जो भी हो, कुरान का तर्जुमा पढ़े, तर्जुमे के साथ खत्म करने का अहद करें। और ज्यादा चाहते हैं तो एक नोटबुक रखें, जो पढ़ते हुए जो जो अच्छी अच्छी बातें जो इंपॉर्टेंट बातें उसको नोट करें, समझें उसके बारे में, उसकी तफसीर पढ़ें। ये सब तैयारी करनी चाहिए, रमजान मुबारक चांद दिखने से पहले तैयारी होनी चाहिए। कौन कौन सी किताबें हमें पढ़नी चाहिए, कुरान की तफसीर निकाल के रख लेनी चाहिए, सीरत नबी की किताबें निकाल के रख लेनी चाहिए, एकाम मसाइल रमजान के बारे में पहले मालूम कर लेनी चाहिए। अब रमजान आ रहा है ना, अब देखो उठ जाएंगे बहुत से लोग, जो नमाज भी नहीं पढ़ता वो भी सैकड़ों सवाल लेकर उठ जाएगा कि 8 रकात 20 रकात ये तरावी क्या है, कयामुल लैल क्या है, तहज्जुद क्या है, रोजा क्या है, रोजा कैसे टूटेगा, रोजा कैसे रखेगा, ये मसाइल सब अभी याद आएंगे, अब तक याद नहीं आएगा उसको। सोया हुआ है 11 महीने सोया है, अभी उठेगा, अभी जागेगा,
अभी फितरत के अंदर फितना शुरू कर देगा, इमाम से सवाल, इससे सवाल, उससे बहस करो, मस्जिदों में हंगामा करो। ये बेनमाजी लोग है, ये दीन से रुगमत नहीं था इनको, 11 महीने सोए हुए थे, अभी जागेंगे, अभी शुरू करेंगे। अल्लाह अकबर, ऐसे चीजों से परहेज करनी चाहिए। एक मोमिन होता है पूरी जिंदगी अमल होता है, पूरी जिंदगी करनी चाहिए, पूरी जिंदगी वो अमल में रहना चाहिए। वही बाअमल होता है, हमें बाअमल बंदे होने चाहिए। बेअमल बंदे भी होते हैं कुछ लोग, मालूमात तो कर लेते हैं लेकिन अमल नहीं करते। मिसाल के तौर पर 5 वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ना मालूम है लेकिन अमल नहीं करते, मालूम होने के बाद अमल नहीं करते। सुन्नत नबी है, करना है, मालूम है लेकिन नहीं। बेअमल लोग भी अक्सर है। बाअमल बना, हर दम हमेशा अमल वाली जिंदगी गुजारने वाला ही वही मोमिन अल्लाह ताला को ज्यादा पसंद है। बेअमल बंदे का अल्लाह का कोई जरूरत नहीं है। और तीसरे होते बद अमल, कोसी दूर रहते, दीन से बहुत दूर रहते। कब खरीब होते हैं? ईद, शादी या मौत के वक्त, ये तीन चीजों में खरीब हो जाते हैं, जब चाहिए। ये बद अमल लोग है, बिल्कुल अमल से कोसी दूर रहते, सिर्फ गए नमाज पढ़ ली, रमजान या बकरीद हो गया खत्म, कोई मर गए जनाजा कर लिए बस खत्म, निकाह हो गया आ गए पढ़ा ले बस खत्म। ये तीसरे तबके के हैं, हमें पहले तबके के होनी चाहिए, बाअमल होनी चाहिए। हम हमारी पूरी जिंदगी के लिए ट्रेनिंग है रमजान का महीना, ट्रेनिंग लेने के बाद उसके ऊपर में बाकी 11 महीने अमल करने चाहिए। वो बाअमल बंदा बनने के लिए अल्लाह ताला ने रमजान बरक रखा। या अय्युहल्लज़ीन आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, इसीलिए कहा। आखिर में क्या कहा कि लअल्लकुम तत्तक़ून, तुम्हें फरेजगार बन जाओ, मुत्तकी फरेजगार बनने के लिए ही रमजान मुबारक का रोजा रखा अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ये है उसका एक मकसद है, अल्लाह ताला रखा है तो बंदे की एक मकसद है। इसीलिए हमें क्या करनी चाहिए कि मुत्तकी बनना चाहिए, रमजान मुबारक को पूरा पूरा फायदा होना चाहिए। ये रोजा जो चीज है, दो चीजों का नाम है। दो चीज क्या है? एक जिस्मानी, रूहानी, दो चीजें हैं। जब बदन के अंदर से रूह निकल जाएगा, बदन का कोई वैल्यू नहीं रहेगा। जब तक राजा शहंशाह हो सकता है या बड़े मुल्क का बादशाह हो सकता है, बड़ा साइंटिस्ट हो सकता है, डॉक्टर हो सकता है, इंजीनियर, सब कुछ हो सकता है, जब उसके बदन से रूह निकल जाएगा उसका कोई वैल्यू नहीं है। इसी तरीके से इंसान की रूह के बारे में भी, रूह का भी गिजा होता है, रूह भी थकता है, रूह भी भूख से रहता है, रूह का भी तज़किया जरूरी चीज है। जैसा बदन को चाहिए, जैसा बदन बीमार होता है, जैसा बदन थक जाता है उसको आराम चाहिए, जैसा भूख प्यास होती है बदन, ऐसे ही रूह को भी होता है। ये रूह का गिजा जो है रमजान मुबारक में अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने इंतजाम कर दिया। रूह को गिजा देनी चाहिए अल्लाह के जिक्र असकार से, कुरान की तिलावत से, खैर खैरात से, रोजे के हालत से, कि रूह को गिजा देना चाहिए। इसीलिए ट्रेनिंग है ये। ऐसा नहीं कि एक महीना बस कुरान पढ़ ले बाकी 11 महीना छोड़ दें, एक महीना नमाज पढ़ ले बाकी 11 महीना नमाज छोड़ दें, ये नहीं है ट्रेनिंग इसमें। जैसे कि मिसाल, हम लोग जब कंपनी में आते हैं, ट्रेनिंग सेंटर में कहीं भी ट्रेनिंग लेते हैं, एक हफ्ता, 15 दिन, 3 महीने, 6 महीने, जितना भी हो, किस लिए लेते हैं? कि कंपनी में जाने के बाद में अपना जो जो करना जो नहीं करना चाहिए सब कुछ सीख के आते हैं। अगर हम अमल नहीं करेंगे तो एक्सीडेंट होगा, मर जाएगा आदमी। तो 11 महीने हम लोगों ने उसको अमल करना है जो एक महीना में सीखे हैं। क्या सीखे हैं? फजर को उठे, अल्हम्दुलिल्लाह सहरी करे, नमाज की पाबंदी, जमात के साथ नमाज पढ़े, फिर जोहर, असर, मगरिब, ईशा, 5 वक्त की नमाज पढ़ने की शौक पैदा हो गई, खैरात करने का तकवा परहेजगारी आया, उसको बरकरार रखना बाकी 11 महीने। अगर नहीं रखेंगे तो नुकसान हो जाएगा, रूहानी नुकसान, जिस्मानी नुकसान, दोनों नुकसान है। इसीलिए अल्लाह ताला ने इस महीने में रोजा इसलिए रखे, तकवा परहेजगार बन जाओ तुम लोग, डर रखो। पर तकवा क्या है? अल्लाह ताला जो कहा उसको आमलना सदकना अमल करना ही तकवा है। अल्लाह ताला ने उठ कहा उठा, बैठ कहा बैठा, मत खाओ दिन में खाना छोड़ दिया, रात में खाओ खाया, दिन में जमा मत करो रात में जमा करो, बस अल्लाह कह दिया मैंने कह दिया बस कर दिया, यही इसी से तकवा पैदा होता है।
तो अल्लाह के अहकाम क्या चीज है? 11 महीने में जो करने कहा वही करनी चाहिए 11 महीने, सिर्फ रमजान में ही करना, बाकी दिन दूसरा करना ऐसा नहीं है। झूठ बोलना सिर्फ रमजान में नहीं बोलना भाई, रोजे से हो बाकी 11 महीने नहीं। इस 11 महीने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रमजान का रोजा वो बंदा रखा कि रोजा हालत में अगर लुगवी बातों से फरेज ना किया हो, झूठ से दूर ना रहा और दूसरे खुराफात से दूर ना रहा, तो उसका रोजा खाने पीना छोड़ने के बराबर है, रोजा नहीं है वो। क्यों नहीं? रमजान के अंदर में सीखना चाहिए, रोजे के वजह से उसको सीखना चाहिए कि झूठ से परहेज करे, जिना से वगैरह जो भी खुराफात है उससे दूर रहने के लिए ही रोजा रखा गया। तो जिसने रोजा रखने के बावजूद भी अगर यह किया तो उसका कोई फायदा नहीं है। 11 महीने में अगर एक महीना ही वो तकवा परहेजगारी किया, बाकी 11 महीने किया दूसरे काम शरारत किया, तो फायदा क्या है? एक महीने में नेकी कमाया, 11 महीने में छोड़ दिया, उसको खराब कर लिया, उसको खर्च कर दिया, फायदा क्या है? एक महीना मेहनत किया, बस सैलरी लेने के बाद एक दिन में पूरा खत्म कर दिया, बाकी दिन कैसे जिंदगी गुजारे हो? नेकी कमाना एक चीज है, नेकी को संभालना दूसरी चीज है। एक महीने में नेकी कमा रहे हैं, 11 महीने में नेकी गमा रहे हैं, इससे कुछ फायदा नहीं होगा। इसीलिए जब रमजान के महीने में हम लोग ट्रेनिंग ले लिया तो बाकी 11 महीने भी इस्तेकामत होनी चाहिए। अल्लाह ताला ने फरमाता है कि वमा बिकुम मिन नियामतिन फमिन अल्लाह, वमा बिकुम मिन नियामतिन फमिन अल्लाह, और जो कुछ तुम्हारे पास कोई भी नियामत अल्लाह ताला ने तुम्हें अता फरमाता है वो अल्लाह के तरफ से आता है। ये बहुत बड़ी नियामत है हमें कि हमें एक मौका दे रहा है रमजान मुबारक का, फायदा उठाने के लिए मौका दे रहा है अल्लाह ताला कि कितने लोग हैं इस दुनिया से चले गए, उनको मौका नहीं है, तो इसका पूरा से पूरा फायदा उठाने की कोशिश करें। ये है इसी रमजान मुबारक में उसके लिए खास अल्लाह सुभान व तआला ने एक नियामत छुपा रखा है। रमजान मुबारक में जिसने अल्लाह की रजामंदी के लिए किसी ने रोजा रखा, उसके लिए जन्नत के अंदर में 8 दरवाजे में से एक दरवाजा उसके लिए खास कर दिया, बाबुर रैयान है। एक दरवाजा है, सिर्फ रोजेदार ही उसमें से दाखिल हो सकता है, स्पेशल कर दिया अल्लाह सुभान व तआला ने देखे। ये सिर्फ रमजान मुबारक का रोजा रखने वाले के लिए वो एंट्री है, बाकी किसी को नहीं है। ये फजीलत अल्लाह ताला ने फरमाया, इत्तखिल्ला हैसु मा कुंतुम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहां कहीं भी हो अल्लाह से डरते रहो, घर में हो अल्लाह से डरते रहो, तिजारत में हो अल्लाह से डरो, सफर करते रहो अल्लाह से डरते रहो। जब डर बंदे के दिल में आ जाएगा उसके अंदर तकवा फरेजगारी आ जाएगा इंशाअल्लाह। इसीलिए रमजान मुबारक है, तत्तकून लअल्लकुम तत्तकून का मतलब यही है कि तुम्हारे अंदर में फरेजगारी आ जाए, तकवा पैदा हो जाए। तो इस महीने के अंदर हमें तकवा इख्तियार करनी चाहिए। पिछले साल हम लोगों ने जमात के साथ नमाज नहीं पढ़ सकी, इस साल में हम लोग दुरुस्त कर लेनी चाहिए कि 5 वक्त की नमाज इंशाल्लाह हम जमात के साथ पढ़ना है। पिछले साल हम कुरान खत्म नहीं कर सके, इस साल खत्म करेंगे। पिछले साल तर्जुमा से नहीं पढ़ सके, इस साल में तर्जुमा से पढ़ेंगे इंशाल्लाह। पिछले साल दुआ और अस्कार में ज्यादा वक्त नहीं निकाल सके, इस साल इंशाल्लाह निकालेंगे। नियत करनी चाहिए। ये एक बात याद रखिए, रमजान मुबारक के महीने में मार्केट मत करो, अभी कर लो, चांद दिखने से पहले कर लो, क्योंकि रमजान मुबारक का हर लम्हा हमारे लिए बहुत बड़ी कीमत है। अक्सर देखा जाता है औरत मर्द रमजान में ही ज्यादा मार्केट में घूमते हैं, वक्त जाया मार्केट में करते हैं। अल्लाह, इतनी बड़ी फजीलत वाला महीना, इसको अपने हाथों से अपने आप खराब कर रहे हैं। सोचिए थोड़ा, कुछ कामों में लगा हुआ है, कोई सफर में लगा हुआ है, कोई मार्केटिंग में लगा हुआ है, कोई कपड़े में लगा हुआ है। गौर करने की बात यह है कि स्टैटिस्टिक्स बताता है कि बाकी 11 महीने में जितना खर्च नहीं करते मुसलमान खाने पीने में, रमजान मुबारक में ज्यादा खर्च करते हैं। अल्लाह हू, रमजान मुबारक रोजा रखने के लिए आया है, लेकिन खाना पीना उसी महीने में ज्यादा होता है। औरतों पर भी रहम करना जरूरी चीज है, औरतों पर रमजान मुबारक में रहम करो। उनको लगा देते हैं सहरी का खाना तैयार करो, इफ्तारी का खाना तैयार करो, ये करो वो करो, रोजाना आज ये स्पेशल बनाओ, वो स्पेशल बनाओ। अल्लाह अल्लाह ताला हमारे रोजे को कबूल करेगा क्या? हमारी औरतों पर हमें जुलूम हो रहा है, उनको भी मौका दीजिए, उनको कहिए कि ये महीना ऐसे गुजार लेंगे, कोई परवाह नहीं। रोजा ये है कि भूखा रहने के लिए रोजा है, हम लोग खा पी करके रोजा रहते हैं। अरे दिन भर रोजा रहना है, जरूरत ज्यादा खा लेंगे सहरी में, ये रोजा नहीं होता।
रोजा का नाम ही है कि जलाए, जलाना है, नफ्स को जलाना है, कंट्रोल करना है, तकवा पैदा करना है। तो मुख्तसर खाना है, जैसे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिहाई पेट खाता है बंदा मोमिन जो, खाली रखना है। जब रोजे का असर होगा, खूब खा लिया दिन भर, फिर हाँ ठीक है मगरिब में फिर खा लिया, फिर बिरयानी खा लिया होगा, ये रोजा रोजा नहीं होता। इसीलिए औरतों पर भी थोड़ा रहम करो, मुख्तसर खाने पीने का इंतजाम करने बोलो, उनको भी कुरान की तिलावत करने बोलो, उनको भी नफली इबादत करने के लिए कहो, ये है रोजा का मकसद पूरा होगा। ऐसा रोजा रखे जैसा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रखा, ऐसा रोजा रखे जैसे सहाबा करम ने रखा, वही रोजा अल्लाह ताला पसंद करता है। अपना मनमानी रोजा अल्लाह ताला कबूल नहीं करता। तक्वा का मतलब ये है कि अल्लाह का हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारे बंदा। अल्लाह क्या चाहता है, या अय्युहल लजीन आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल लजीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून, चाहता है तुम्हारा तक्वा परहेज़गारी, चाहता है अल्लाह ताला ये चाहता है। नहीं लेकिन बस खा लिए रह गए रोजा हो गया, ऐसा नहीं है। ये रस्मी रोजा है, ये रस्मी रोजा रखने वाले 100 में 80 लोग मिलेंगे आपको, उस 20 आदमी के अंदर में हम भी शामिल होके जैसा रोजा रखने का हुक्म है ऐसा रोजा करें। जो जो मसाला इंशाल्लाह आइंदा कोई जुमे मिलेगा इंशाल्लाह, सिर्फ रमजान की फजीलत क्या है, रमजान में हमें कैसी गुजारनी चाहिए, कैसा होना चाहिए, मुख्तसर बातें। अल्लाह ताला हम सबको इस बातों पर गौर व फिक्र करते हुए अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाहु बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।